Hi friends, welcome to my YouTube channel Nature and Animals with Sheikh Atique। दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये वीडियो रिक्वेस्ट एनआर गोट फार्म से है जो बेस्ड है अजमेर राजस्थान में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर राजकुमार जी है। दोस्तों, एनआर गोट फार्म में अभी नया लॉट आया है। ये जो आप बकरियां सभी देख रहे हैं ये गुजरी नस्ल की फीमेल्स अवेलेबल है फॉर सेल इन एनआर गोट फार्म। दोस्तों, आप देख सकते हैं डिटेल्स मैं बताना चाहूँगा कि ये सब बकरियां 2 दांत से लेकर 4 दांत के बीच में है। वेट अराउंड 40 से लेके 50 केजी के आसपास की है सभी। एनआर गोट फार्म ऑल इंडिया गोट सप्लायर के लिस्ट में आते हैं। काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन जानवर एनआर गोट फार्म में देखने को मिलते हैं। मैंने पहले भी बहुत सारा वीडियो बनाया है, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एनआर गोट फार्म का खुद का यूट्यूब चैनल है, लिंक मैं आप लोगों से शेयर करता आया हूं और कर रहा हूं इस बार। आप उनका वीडियो देखें लेटेस्ट अपडेट के लिए। ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है इन एनआर गोट फार्म, ट्रांसपोर्ट की कोई दिक्कत नहीं है। बुकिंग नंबर स्क्रीन पर है, पसंद कीजिए और बुकिंग नंबर पर कॉल कीजिए। और मैं एक बात बताना चाहूँगा, एनआर गोट फार्म सप्लायर ऑफ ऑल ब्रीड। जी हाँ, सीड इनके पास अवेलेबल रहते हैं जैसे सिरोही, सोजत, कोटा, तोतापरी, बीटल, बर्बरी और भी जैसे भेड़, बकरे, बकरी और भी बहुत सारे नस्ल इनके पास अवेलेबल रहते हैं फॉर सेल। फर्दर डिटेल्स के लिए दिए हुए नंबर पर कॉल करें। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।